अर्धासनी बा मौसी माँ जुग माया जगज्जननी सुभद्रांकर अंग समुदा तेणु तांको सुभद्रा देवीकर रूप दिगला एवं से माँ सुभद्रांकर अंग समुदा रूप से भगिनी बा मौसी माँ हेल्ले के सुंदर कथा वर्णना कराई आप देखु ता छड़ा आउ गोटे कथा कहले वैदिक साहित्य व वैदिक तत्व जदि आप देखिए नाम को कौन कह अर्धशोषिणी अर्धयुक्त शोषिणी अर्धशोषिणी अर्धासनी कहुपे तैतर उपनिषद संहितर एक एक तीन ओ बार मंत्र अच्छी तस्य तांतस्य हृदया माछिन्नम ज्ञान अज्ञान प्रसंगे ज्ञान शक्ति पराशक्ति कार्यकारिता को नहीं उपरोक्त शब्दर अर्थ है विध आप देखिए अज्ञानता को भेद बाजे शोषण करती अर्धशोषिणी बोली कहती कवि कालिदास कुमार संभवरे कही असने श्रुतस्य चोभयम सिन् शंभुधारस्य जोगिन कहार जो जौन यह तेणु शोषण क्रिया को केन्द्र करी उक्त देवींकर नामकरण अर्धासनी होती तांकु सेही कारण मौसी माँ कह जाए किंतु मौसी माँ तत्वटी होती देवी जोग माया तत्व जोठार अटकी जाती स्वयं परमात्मा परमेश्वर सच्चिदानंद आनंद कंद चीर चिन्मय सुंदर जहाँ को दर्शन करने आज छुट्टी अनंत भक्त केते दिन आज प्रभु तुम सहित साक्षात होनी बड़दाण्डे हाँ बड़दाण्डे जो बड़ बड़दाण्डर धूली होती चंदन जो बड़दाण्डे गड़गले दंडवत जो बड़दाण्डे दड़गले मानने गड़गले आप पापमुक्त हो जाती मन हुए वृंदावन में पहुँचला पर थे तुलसीदास नाभाजी महाराज जी भक्तमाल लिखिंटी निमंत्रण करते डेरी होगला गला बेलू पूजारी इनकी मागिले प्रसाद तेणु से प्रसाद कहले खलीपत्र कहीं कम सरीगला पूजारी मैंने विरक्त हमें ये कहले मत तले दे दियो कहे तले डाली तरकारी जहाँ थी सब तले ये से धूली सह खाऊ तुलसीदास ना भाजी दौड़ी आसे कहे प्रभु मोर भूल होगा अपराध होगा आपण ये वृंदावन धाम आपको निमंत्रण करी पूजारी मैंने जापारे आपटी खाऊ हठात उठी पड़े तुलसीदास कहते कहले ना भाजी वृंदावन में केत दिन है रही मैने तुम्हें कौन जापार ये वृंदावन महिमा ये कहीं अन्न प्रसाद डाली तरकारी खाया आसती कि रुटी खावाक आसती वृंदावन मटी के टी चाखापी आस तेणु ये जो बड़दाण्ड ये गोटे वृंदावन आनंददाता आनंददायक कारण ये हूँ एक पापनाशन भूमि तेणु आम कह जब पापनाशन भूमि ये कौन जे पाप करे दंड मिले मिल जदि आपण जाणीशुणी की पाप करेंगे अन्य क्षेत्र कर तो पाप पुण्य क्षेत्र विवर्जते पुण्य क्षेत्र कर तो पाप वज्रले प्रभविष्यति अन्य क्षेत्र में पाप कले पुण्य क्षेत्र में विवर्जित ही थाए पुण्य क्षेत्र है श्रीधाम पुरुषोत्तम धाम तेणु आपण जदि से पुरुषोत्तम धाम पहुँचे अन्य क्षेत्र पाप गुड़िक एक क्षेत्र में परिमार्जित हो जदि आपण जाणीशु पुण्य क्षेत्र में पाप अर्जन करेंगे केवी हेले से पापर आपण मुक्ति पाई ना अन्य क्षेत्र कर तो पाप पुण्य क्षेत्र विवर्जते पुण्य क्षेत्र कर तो पाप वज्रले पर भविष्यति कारण आपण माने जदि पुण्य क्षेत्र में अपराध करेंगे ताहले कौन हम ना वज्रले पर भविष्यति आउ केबे भी हेले आपण से पाप मोटे जाइनी कि जीवार प्रश्न उठूना सज्जन माने तेणु से कहगला ये हूँ पुण्यभूमि ये पुण्यभूमि आज आम मैंने समस्ते अच्छे नीलाचलनाथ से बड़ सुंदर भाव कही कालिया धन तो लगे जाओ ए जीवन कालिया धन तो लगे जाओ ए जीवन बारे न देलु दर्शन कालिया धन तो लगे जाओ ए जीवन एवं अनेक कथा केणे घेनी जाऊछ जगन्नाथ को आम्भे दर्शन करिबु काहाकु केणे घेनी जाऊच जगन्नाथ को आउ कही कही कवि माने मध्य कहिचंती अणसर घरे थिलो बाहर हेलो त्रिभंगी भंगी करे चाहूच गुण निधि त्रिभंगी भंगी करे चाहूच गुण निधि की मो केणिकी जाऊछ जाऊछे पहुंडे रहुच जाऊछ पहुंडे रहुच अनेक कथा कवि माने वर्णना करिचंती हृदयर सह से वर्णना करिचंती आल्टू फाल्टू कविता लेखि नहंती एबे जो आल्टू फाल्टू जिनस आपण देखुचंती तानु हे एठी कवितार भाव अच्छी ए कवितार भाव रे ए हृदय भक्ति रे तरंगायित होउची नयन रु धार धार अश्रु निगाडी करी कहुचंती केणे घेनी
जाऊछ जगन्नाथंकु आम्भे दर्शन करिबु काहाकु केणे घेनी जाऊछ जगन्नाथंकु। तेणु मो कहिबार तात्पर्य जगतपति जगन्नाथ कुआडे नहीं जाऊछ बोली अंतर कहुची सतरे कोन जगन्नाथ कुआडे पळाउचंती ए किछि बाट जिबे मौसी मा घरे रहिबे ए गुंडीचा मंदिर रे रहिबे सब मान नवदिनात्मक यात्रा सारी पूर्णी फेरी आसीबे हां फेरी आसला परे महाप्रभुंकर अनेक नीतिकांति हम सुना बेश हेबे प्रभु रथ उपर राजराजेश्वर बेश हेबे अधरपणा हेबे नीलाद्री विजय हेबे नीलाद्री अभड़ा मिलिबो समस्तंकु एई जो आनंद ई आनंद भितरे हाँ यू बा किंबा जो आनंद आवर्तन भितरे आम मैंने जो समस्त एकत्रीकरण हो आनंद को उपभोग करे ताही होउछि दिव्य कैवल्य ताही होउछि आनंद ताही होउछि प्रेम आउ से प्रेम भितरे जे जड़सड़ हो जाए से प्रेम भितरे जे बुड़ी जाए महाप्रभु चैतन्य भाषा चेतोह दर्पण मार्जनम भव महा दावाग्निरीवापणम श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधिवर्धनम प्रतिदिनम प्रेमामृतासूदनम सर्वसंस्नवनम परम विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तन। ब्रेक लगी जाइए बोधे हाँ रथ आगे जीवे ना अर्थात किसी समय पर बोधे यठार रही जीवे।